जाने बैठे बारने कटे जाने जो लकाठा कुदारने हाँ कहाँ बैठ दिए अब हम तो ये रहो दोबारा ट्राई ले रहे हैं चल गई फिर दो तब लकी लिखण देती है और टूट भी सका था बीच में तो हाँ हाँ और पता कितने जाना है उसमें ओ भाई अब जो फ्री होता मैंने बात बड़ा धसी होती मैं अंदर टूट नहीं सका था बीच में तो अच्छा बस भाई देखा मैंने मैं अंदर वाले नहीं लगा रखा दिखा जोड़ दिया वाले ने और यो सो साची सारी और तो पैड का भाग और यो तो इंजन सारी और आगा उसके हाथ में ड्राइवर ये हो जा ये पहले भानवर लगाने गए थे बोरिंग पे वहीं पटका था ना गाइस सब तो बीच पट रहा हां बीच पट रहा इतना नहीं इनका तो बहुत ध्यान रखना पड़ा सब होगा इस मार दो आगे ट्रैक्टर का और बड़े लेना के लोग भाई यार दस्ती नहीं फेर के बजा तो वे हो रहा है मैं बंद कर दूं मैं कट्टा गिरने लग रही है भाई मिट्टी का भरा हुआ भाई चलता नहीं काम तीसरा जोड़ना पड़ेगा तीसरा जोड़ लो चल तेरी बांध लो जब लिखड़ेगा अब पावर स्टीयरिंग आया तो मैं सोच रहा हूँ पता नहीं क्यों घूम रहा अपना कोई देख मट्टी का अरे नहीं लग रहा है अंकल क्या रहे ना बैठ जाओ आराम से अब आने लग रहा दूसरा ही सर नीचे उतर जा यार कुछ पता तो नहीं बस सब रे वो दिया बस कर बट साले के देख मुंह में मिट्टी लगी सारी कैसी गुंडी अब कोई निकाले नहीं ओ क्या कर रहा इसमें आइलो का सिस्टम भी नहीं है तो ही चला गया डब्बा
सर का बनी की करू दिया है पहले भी नहीं होता जी भी नहीं दिख रहा पीछे को घास को देख लो पीछे को लगवा लो पीछे को दोनों नहीं नहीं वो नहीं पीछे बांधना पड़ेगा ट्रैक्टर यार बाकी इनके को बिल जा फिर नहीं कट गई आगे दर्जा चा कैमरामैन चल रहा है ये शीशा पीछे को देखेंगे भाई कटवा के फिर पीछे को लिकट गया कर जाओ मुझे तो लगता नहीं पीछे को लिकट जा सरगी तो थोड़ी सी सरगी लेकिन भानु भानु यो हम देख गया तू हेलो जा भाई कर दो खुला दो अपना लेकिन अपनी भरी नहीं और क्या ठीक चलेगा दो भाई काम चालू हो लिया चलो